दोस्तों बात करते हैं कोफारेस्ट एलएस सिरप के बारे में। इस सिरप के अंदर पर 5 ml में लियोसल्बुटामोल 1 mg, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg और गुआफेंसिन 50 mg में आता है। दोस्तों ये सिरप मुख्यतः कफ यानी खांसी में यूज ली जाती है। इसकी मार्केटिंग सेंचुर फार्मा द्वारा की जाती है। दोस्तों ये सिरप मलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। ये सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे हुए मलगम को पतला करती है, जिससे वो आसानी से बाहर आ सकता है। तो दोस्तों ऐसे ही दवाएं संबंधित छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें